हेलो फ्रेंड्स, मेडिकल दोस्त में आपका स्वागत है। मैं रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट कमल शर्मा। आज आपको बताऊंगा ब्लू ग्रॉस कंपनी का टस्क्यू डीएस सिरप के बारे में। ये ड्राई कफ के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। ये 100 ml का होता है। इसका जो कंपोजिशन होता है वो ईच 5 ml कंटेन में डेक्सोमेथार्फिन हाइड्रोक्लोराइड आईपी होता है 15 mg और क्लोरफेनार्बिन मल्टेट आईपी होता है 2 mg। फिनाइल एपिरिन हाइड्रोक्लोराइड होता है आईपी होता है 5 mg। फ्लोवर्ड मेथिलेटेड सिरप बेस होता है। इंडिकेशन फॉर सिम्पटोमेटिक रिलीफ फ्रॉम ड्राई कफ occurring in patient with upper respiratory infection, smokers cough, allergic cough, and in prevention of cough in the immediate postoperative periods. डोज एंड एडमिनिस्ट्रेशन। ओरल डोज इसकी होती है चिल्ड्रन के लिए आधा चम्मच दिन में 1 से 3 बार और एडल्ट के लिए 3 से 4 बार। ये 100 ml की बोतल होती है। ब्लू ग्रॉस लेबोरेट प्राइवेट कंपनी इसको बनाती है। ये खांसी के लिए रामबाण है। इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।